हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं गाड़ी के अंदर हमारी बैटरी यूज होती है गाड़ी स्टार्ट करने के लिए और भी जितने फंक्शंस होते हैं उनको परफॉर्म करने के लिए, राइट। तो समय के साथ क्या होता है कि जो बैटरी होती है उसकी एफिशिएंसी कमजोर होती चली जाती है। ऑन एन एवरेज अगर हम बात करें ना, तो जो बैटरी होती है उसकी जो लाइफ होती है वो 3 साल से लेके 5 साल तक की जो होती है डिपेंड करती है। ये डिपेंड करता है कि आप लोग अपनी गाड़ी की जो बैटरी है उसको कैसे ट्रीटमेंट दे रहे हैं, तो ये उसी चीज पे डिपेंड करती है, राइट। तो आज की वीडियो में हम लोग एक चीज ये डिस्कस करेंगे कि अगर हमारी गाड़ी की जो बैटरी है वो कमजोर है, वीक बैटरी है, हम लोग बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो क्या वीक बैटरी होने के कारण जो इंजन मिसफायरिंग होती है क्या वो हो सकती है। इसका मतलब कि जो बैटरी है क्या वो रेस्पॉन्सिबल होती है कि जो इंजन मिसफायरिंग होती है। तो आज की वीडियो में हम लोग यही चीज डिस्कस करेंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो कंप्लीट देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आती है प्लीज वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब आप लोग जरूर कर लीजिएगा। मैक्सिमम लोगों की बात कर रहे हो कि जब गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट करना ही बंद कर जाती है, बिल्कुल लॉन्ग सेल्फ लेते हैं, तब जाके आपको समझ में आती है कि यार कुछ तो प्रॉब्लम है। तो चेक करते हैं, बैटरी की हेल्थ जो होती है खराब हो जाती है, तब जाके बैटरी पूरी रिप्लेसमेंट होती है। तब तक बैटरी की वजह से गाड़ी को कितना नुकसान पहुंच चुका होता है उस चीज पे आप बिल्कुल भी गौर नहीं करते, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बताता हूं, देखो अगर सपोज करो गाड़ी की जो बैटरी है उसकी हेल्थ बहुत कमजोर है या आपकी जो बैटरी है वो वीक कैटेगरी के अंदर आ गई है, तो जो वीक बैटरी होती है ना वो आपकी गाड़ी में जो इंजन मिसफायरिंग होती है ना उसके लिए रेस्पॉन्सिबल होती है, 100% होती है। अब आप लोगों को बता देता हूं, कई लोगों को शायद पता होगा कि मिसफायरिंग होता क्या, आप लोगों ने अगर सुना होगा मिसिंग क्या होती है। तो सबसे पहले आप लोगों को बताता हूं कि इंजन मिसफायरिंग होती क्या है। अब जैसे ये गाड़ी ऑल्टो 800 है, तो इसके अंदर जो सिलेंडर होते हैं गाड़ी के वो 3 सिलेंडर है, ठीक है। कई बार क्या होता है 4 सिलेंडर होते हैं, तो उनमें गाड़ी में क्या होता है 4 सिलेंडर होते हैं। अब जैसे ये 3 सिलेंडर हैं, इन 3 सिलेंडर में से कोई एक सिलेंडर ठीक से काम ना करे, कब, जब इंटरनल कंबशन इंजन में जाके कंबशन होता है, ठीक है। फ्यूल और एयर का मिक्सचर बर्न होता है, पावर डिलीवरी होती है, आउटपुट मिलती है। तो उस टाइम पे अगर इन तीनों सिलेंडर में से एक भी सिलेंडर ठीक से काम नहीं करता है, उसकी वजह से क्या होता है कि जो इंजन होता है वो वाइब्रेट करने लग जाता है। और सबसे बड़ी जो नुकसान होता है वो ये होता है आपकी जो इंजन हेल्थ होती है उसके ऊपर बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ता है। अब बहुत सारे मल्टीपल फैक्टर होते हैं, आप लोग ये जज भी कर सकते हो कि जो मिसफायरिंग होती है वो कैसे हो रही है, ठीक है। एक तो मैंने आपको बताया वाइब्रेशन से आप पहचान सकते हो। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या होता है, सिम्टम क्या होता है कि जो पावर और जो टॉर्क होता है ना आपको उतनी नहीं मिलेगी जितनी आप लोग रेगुलर अपनी गाड़ी से लेते हो। अब इंजन मिसफायरिंग में एक चीज आप लोगों को और बता देता हूं कि जो सिलेंडर्स होते हैं ना उसके अंदर क्या होता है, देखो फ्यूल होता है, एयर का मिक्सचर होता है इन दोनों का, और साथ में इन दोनों को बर्न करने के लिए इलेक्ट्रिकली आप लोगों को स्पार्क चाहिए होता है, ठीक है। इन तीनों में से अगर कोई भी एक साइकिल इनकम्प्लीट या टूट जाती है तो इंजन जो होता है वो सही तरीके से काम नहीं कर पाता है, वहां पे मिसिंग फैक्टर आ जाता है, ठीक है। तो होप आप लोग ये इंजन मिसफायरिंग का कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे। तो अब बात कर लेते हैं कि जो गाड़ी की जो बैटरी अगर वो कमजोर हो वो कैसे मिसफायरिंग जो होती है वो करने के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है। देखो हमारी गाड़ी के अंदर एक फ्यूल पंप नाम की चीज होती है, ठीक है। फ्यूल पंप क्या होता है कि जो वो फ्यूल होता है ना वो आपका बिल्कुल एक एक्यूरेट प्रेशर चाहिए होता है उसमें इंटरनल कंबशन इंजन तक पहुंचाने के लिए। अब आपने एक चीज नोट करी होगी, जब भी आप अपनी गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं ना सबसे पहले जो फ्यूल पंप होता है ना वो चालू होता है, वो आपकी गाड़ी स्टार्ट करने से पहले वो फ्यूल पहुंचा देता है कहां पे, आपके इंटरनल कंबशन इंजन में। अब जैसे ही मैं यहां से देखो ये थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करूंगा, चाबी घुमाऊंगा, आप लोग आवाज सुनना है, घूम की आवाज आएगी पीछे बैकग्राउंड में, आप लोगों को सुनने की कोशिश करना। होप थोड़ी सी क्लियर आप लोगों को आवाज होगी। एक बार दोबारा करता हूं, सुनना। ये सिर्फ 3 सेकंड के लिए घूम करके आता है। तो ये क्या होता है, पहले फ्यूल पंप क्या होता है ना एकदम तुरंत जैसे आपने चाबी घुमाई तो जो फ्यूल होता है वो पहुंचा देता है इंटरनल कंबशन इंजन पे आपके, ठीक है। आपके इंजन तक सबसे पहले फ्यूल पहुंचाता है। तो आप लोग खुद सोचो, अगर गाड़ी की बैटरी कमजोर है, फ्यूल पंप सही तरीके से काम नहीं कर पाएगा, जिसकी वजह से होगा क्या, सही तरीके से प्रेशर मेंटेन नहीं हो पाएगा, जितना प्रॉपर मात्रा में फ्यूल चाहिए होगा वो वहां तक नहीं पहुंचेगा, ठीक है। इसके चक्कर में क्या होता है कि एक लीन फ्यूल मिक्सचर की ना प्रोबेबिलिटी हो रहती है। अब ये लीन फ्यूल क्या होता है, अब देखो मैंने आप लोगों को बताया कि जब कंबशन होता है ना उसके लिए एक एयर और फ्यूल का मिक्सचर चाहिए होता है। अब इस केस में क्या हो गया, आपका जो फ्यूल है जो पेट्रोल है वो तो कम पहुंचा बट एयर ज्यादा आ गई, तो यहां पे लीन फ्यूल की जो होगी ये एक कंडीशन बन जाएगी। अब इस चक्कर में क्या होगा, आपकी गाड़ी की जो परफॉर्मेंस होगी वो सही नहीं आएगी और बहुत सारे बैड इंपैक्ट बनने शुरू हो जाएंगे। और दूसरा क्या होता है कि जो इंजेक्टर्स होते हैं वो भी आपका इलेक्ट्रिकली एडजस्ट होते हैं, ठीक है। तो अगर आपकी जो इंजेक्टर्स है वो भी सही तरीके से काम नहीं कर पा रहे तो ये भी
भी एक रीजन होता है मिसफायरिंग होने का, ठीक है। तो अब आप खुद सोच के देखो कि जब आपका किसी भी एक सिलेंडर के अंदर सही तरीके से प्रेशर मेंटेन नहीं हो पाया फ्यूल का, तो कोई ना कोई एक कहीं बार मिसिंग आ जाती है। तो इसी वजह से चाहे 3 सिलेंडर हो चाहे 4 सिलेंडर हो, एक सिलेंडर कोई काम करना बिल्कुल जो है मतलब सही तरीके से काम नहीं कर पाएगा। सिर्फ आप लोगों की वीक बैटरी के चक्कर में आपका मिसफायरिंग होने का जो है चांसेस बढ़ जाती है। अगर आप लोगों को लग रहा है कि आप लोगों की कार की जो बैटरी है वो वीक है, वो सही तरीके से काम नहीं कर पा रही है, तो प्लीज आप समय रहते जो है कार की बैटरी बदलवा लें। और सर्दियों में खास तौर से बैटरी जो होती है ना, वो सही तरीके से फुल एफिशिएंसी पे काम नहीं कर पाती है, चार्जिंग होने में प्रॉब्लम आती है। तो सर्दियों में अगर आप लोगों की बैटरी जो है 3-4 या साल से ऊपर हो चुकी है, एक बार ये चीज जरूर देख लें और वोल्ट मीटर लगा के जरूर चेक कर लें कि आप लोग जब गाड़ी स्टार्ट कर रहे हैं उस टाइम पे जो वोल्टेज है वो कितनी आ रही है, ठीक है। बैटरी से रिलेटेड मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है कि बैटरी की हेल्थ आप लोग कैसे देखें, वीक बैटरी के क्या क्या सिम्टम्स हैं, अच्छे खासे व्यूज हैं इस वीडियो के ऊपर, आप लोग जाके देख सकते हैं चैनल पे मेरे। अगर आप लोगों को जानकारी पसंद आई है प्लीज वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब आप लोग जरूर कर लीजिएगा। थैंक यू सो मच। जय हिंद।